डाल, जल्दी डाल। ओए यार देख यार से व्लॉग में आएगा तो बहुत धीरे थी। गुड मॉर्निंग, राम राम, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो जितना भी मेरा यूट्यूब का काम था सारा हो चुका है, पर उसमें एक नेगेटिव पॉइंट ये है कि मेरा यूट्यूब का चैनल है जो मंडी भाव अपडेट से उसमें अब रीच नहीं आ रही, इतने व्यूज नहीं आ रहे, पता नहीं पिट रहा है यूट्यूब का, क्योंकि बीच में एक दो बार मैं वीडियो नहीं डाल पाया तो इस वजह से हो सकता है एनालिस्ट गिर गई उसकी। तो कोशिश करेंगे दोबारा से इसको एटलीस्ट अच्छे तरीके से लाने का। तो अब मैं जाऊंगा छत पे, तो धूप आ चुकी है, तो सुबह बिल्कुल मौसम खराब था, अब हल्की फुल्की धूप है, तो जाते हैं और टकले से बात करेंगे, मिलते हैं उससे टकले से। बंदर आ गया, बंदर आ गया, डोली पे चढ़ के देख, नहीं दो देखो टॉफी। देखो भाई दो दो कबूतर, बार बार धूप आ रही है, बार बार धूप जा रही है, तो अब मैं जा रहा हूँ सीधा नीचे। मेरा भी खाना आ चुका है, तो खाने में परांठा है, आंवले का अचार है और गाजर का रायता है। आंवले का अचार यानी कि विटामिन सी से भरपूर, और गाजर का रायता चलेगा क्योंकि सर्दी चल रही है अब, तो गाजर का रायता ही खाएंगे अब हम। हमारी मम्मी का खाना आ चुका है, तो खाने में ये मंगोड़ी सब्जी जो कि मैं खाता नहीं हूँ, तो मेरे खाने में सिर्फ ये थे परांठे, आंवले का अचार और ये रायता, और ये मम्मी का खाना। तो कौन आ गई, क्या लेके आई ये लड्डू? है लड्डू किस लिए लेके आई? ये लड्डू, बर्फी, मट्ठी, टॉफी लेके जाएगी मटोरा भर भर के। आय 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 गई, भग गई है, तो भग गई टॉफी लेके। ये मैं हूँ, ये मेरी मंजुली का, हमारी मंजुली का, अरे मंजुली का, ये मंजुली का भाई, ये देखो कार नाम है। यार डाल, यार डाल डाल कल और मेरा टिकट जाएगा यार भाई, आवाज सुनो। अरे गाइस मैं भी बना रहा हूँ टमाटो ओनियन सालसा। तो ये हमारी प्याज कट चुकी है एकदम बारीक। अब इसी तरीके से बिल्कुल टमाटर काटने बिल्कुल आधे बारीक, तो मैंने आधे टमाटर लिए हैं। तो ये हमारे ओनियन टमाटर कट चुके हैं, अब हरा धनिया काटे। तो इसके अंदर तो इसमें डालेंगे टमाटर केचप। तो इसके अंदर लग गया चाट मसाला। गाइस मेरा खाना आ चुका है, खाने में आलू मूली का परांठा, पापड़ और टमाटो ओनियन सालसा। तो गाइस रात के करीब 11:15 बज रहे हैं, तो मुझे लग रही है भूख। मम्मी ने सूप बनाने से मना कर दिया है, सूप नहीं बनेगा तो कल बनेगा, तो कल ही बनेगा। तो मम्मी ने मुझे कसम दे दी है, अगर तूने सूप बनाया तो तेरे को भगवान कसम तू फेल हो जाएगा। चिप्स खाने का मन बना है, तो मम्मी ने मना कर दिया, अगर तूने दोनों चीज के हाथ लगाया तो। अब समझ में नहीं आ रहा भाई क्या करूं। मैंने कहा बिस्कुट खा लेता हूँ, मैंने बिस्कुट खा लेते हैं, चलते हैं दिखाता हूँ बिस्कुट का। ये हमारा बिस्कुट का थैला बड़ा सारा, इसके अंदर से निकालेंगे एक पैकेट बिस्कुट, ये वाला नहीं दूसरा, चॉकलेट कुकीज निकालेंगे इसमें से चॉकलेट वाला निकालेंगे। बिस्कुट की कमी नहीं है,
चोको चिप्स वाले कुकीज़ हैं, ये खा सकते हैं पर चिप्स नहीं खा सकते हैं। मैंने कहा चल इसको खाएंगे। मुझे है ना इसको बार बार है ना बिस्कुट बोलने की आदत है, जबकि ये है कुकीज़। कुकीज़ काफ़ी अच्छी हैं पर मैदे की नहीं है, ये आटे की चोको चिप्स वाली कुकीज़ हैं, खाने में बहुत टेस्टी है। सो हेलो गाइस, तो रात के करीब 11:30 बज रहे हैं, तो इस व्लॉग को यहीं एंड करते हैं। आई होप मेरा आज का व्लॉग आपको पसंद आएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो, बाय बाय, गुड नाइट। चिप्स खाने का बहुत बड़ा मन कर रहा है पर क्या करें, बहुत बड़ा वाला पैकेट है, शायद ये 90 ग्राम का होगा मेरे ख्याल से, करीब ये 90 ग्राम्स का है। 50 रुपीज़ का आता है, 90 ग्राम 2M की है, जिसका एडिटिव विराट कोहली करता है। सेम है लेस जैसी, अच्छी है काफ़ी, मैंने खाया है, काफ़ी बार खाया है।